الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم المعتكف يعتكف الذنوب أو كما قال عليه الصلاة والسلام هر سال 21 رمضان کو ہم اعتکاف کے مسائل بیان کرتے ہیں تاکہ معتکفین کو بھی فائدہ ہو. ہمارا بیان زکات کا چل رہا تھا, آج اس کو روک رہے ہیں. کل انشاءاللہ زکات کا بیان کنٹینیو کر لیں گے. اعتکاف کے تعلق سے پانچ باتیں سمجھنی ہیں. اعتکاف کا بیان پانچ عنوانوں پر مشتمل ہے. نمبر ایک, اعتکاف کی فضیلت کیا ہے. نمبر دو, اعتکاف کا مقصد کیا ہے. نمبر تین, اعتکاف کس کو کہتے ہیں, یعنی اعتکاف کی تعریف کیا ہے. نمبر چار, اعتکاف کی کتنی قسمیں ہیں. نمبر پانچ, عورت کے اعتکاف کرنے کا طریقہ کیا ہے. پانچ عنوان ہیں, ان پانچ عنوانوں میں انشاءاللہ ضروری باتیں آ جائیں گی. نمبر ایک, اعتکاف کی فضیلت کیا ہے, یعنی اعتکاف کرنے سے کیا ملتا ہے. جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے, دکھاوے کے لیے نہیں, جو بندہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک دن کا اعتکاف کرتا ہے, اللہ رب العزت اس ایک دن کے اعتکاف کی برکت سے معتکف یعنی اعتکاف کرنے والے اور جہنم, معتکف اور جہنم کے بیچ میں تین بڑی بڑی خندقیں, تین کھائی, تین بڑے بڑے کھڈے کھود دیتے ہیں. ہر ایک کھڈے کی چوڑائی اتنی ہے جتنی زمین اور آسمان کے درمیان بھی آئی, اتنا چوڑا ایک کھڈا, پھر دوسرا, پھر تیسرا. اس جانب معتکف ہے اور اس جانب جہنم. یہ ایک دن کے اعتکاف کی فضیلت, نفلی اعتکاف. سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اگر آپ کا اعتکاف مقبول ہو گیا تو جہنم سے بری ہو جاؤ. جب بندہ جہنم سے اتنا دور ہے تو وہ جہنم میں جا سکتا ہے کیا؟ نہیں جا سکتا. یہی بات سمجھانے کی کوشش کی گئی اور آخری حد تک لے جا کر سمجھائی گئی. اس سے زیادہ مثال کیا دی جائے. ہمیں ہر وقت فکر مند رہنا چاہیے اور دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ رب العزت ہمارے اعتکاف کو قبول کرے. یہ ایک دن کے اعتکاف کی فضیلت ہے. پھر اگر کوئی بندہ رمضان میں اعتکاف کرے تو اس کی فضیلت اور بڑھ جائے گی, اور پھر رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کرے تو کیا کہنا ہے. دوسری حدیث میں جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کا اعتکاف کرتا ہے, اللہ رب العزت اعتکاف کرنے والے کو دو نفلی حج اور دو نفلی عمروں کا ثواب عطا فرماتے ہیں. 10 دن کا اعتکاف گھر بیٹھے کرنا ہے اپنے محلے میں,
कोई खर्च नहीं और सवाब दे। ये रमजान मुबारक की खैर और बरकत में से काम थोड़ा करना फायदा ज्यादा है। फर्ज एक अदा करोगे 70 का सवाब मिलेगा, एक नफल काम करोगे एक फर्ज के बराबर सवाब मिलेगा। ये रमजान की खैर और बरकत है। तीसरी हदीस जो अभी मैंने तिलावत की, जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मौतकिफ खुद ब खुद गुनाहों से बच जाता है। या तकीफ जुनूब, एहतिकाफ कर लिया तो खुद ब खुद गुनाहों से बच जाता है। मस्जिद के नूरानी माहौल में है बंदा, न आंखों का गुनाह, न कानों के गुनाह, न जबान के गुनाह, न हाथ पांव के गुनाह। ऐसी जगह वो आकर बैठ गया है कि महज बैठ जाने ही से वो बंदा गुनाहों से महफूज हो। यह है एहतिकाफ की फजीलत। क्या मिलेगा? अमल करने वाले के लिए इतना भी बहुत है और अमल न करने वाले के लिए किताबों की किताबें भी बेकार। पहला अनुमान पूरा हुआ, एहतिकाफ की फजीलत क्या है? तीन हदीसें सुनाई मैंने। बस अगर कोई बंदा एहतिकाफ में बैठता है लेकिन गुनाह करता है तो उसका एहतिकाफ में बैठना बेकार होगा। दूसरा हुआ, एहतिकाफ का मकसद क्या है? बंदा एहतिकाफ में क्यों बैठता है? एहतिकाफ में बंदा अल्लाह के घर में आ जाता है। मस्जिद ये अल्लाह का घर है, एहतिकाफ करने वाला अल्लाह के घर में आ जाता है ताकि अल्लाह उसके घर में आ जाए, उसके दिल में आ जाए। उस एहतिकाफ का सबसे बड़ा मकसद यह है कि अल्लाह के साथ ताल्लुक बढ़ना चाहिए, मजबूत होना चाहिए, अल्लाह की मोहब्बत बढ़नी चाहिए, अल्लाह का खौफ बढ़ना चाहिए। एहतिकाफ से पहले की जिंदगी और एहतिकाफ और उसके बाद की जिंदगी में नुमाया फर्क होना चाहिए। तो समझो कि एहतिकाफ काम कर रहा, और अगर फर्क नहीं, जैसे थे वैसे ही है, वही रवैया, तो फिर आपका एहतिकाफ जो है कामयाब नहीं हुआ। मेहनत की लेकिन कुछ हासिल नहीं। तो मेरे भाई, अल्लाह से ताल्लुक में फर्क आना चाहिए, दीनी जज्बा बढ़ना चाहिए, नेकियों का जज्बा बढ़ना चाहिए, गुनाहों का जज्बा घटना चाहिए। यह एहतिकाफ का अव्वली मकसद है। इसीलिए हमारे बहुत सारे बुजुर्गों ने दी अपने खास खास मुरीदों को 40-40 दिन का एहतिकाफ करवाते थे। खास मुरीद है, जिक्र फिक्र में लगा हुआ है, 40 दिन का एहतिकाफ हुआ, किसी से बातचीत नहीं करनी। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के जो खास मुरीदीन होते थे उनके यहां मखसूस कमरे बने हुए होते थे, उसमें उनको रखा जाता था, किसी के साथ बातचीत नहीं करनी। अल्लाह से लौ लगाना ताकि ताल्लुक कायम हो जाए और ताल्लुक मजबूत हो जाए। बहुत सारे बंदोबान ने भी अपने मुरीदों को जंगल वाली मस्जिद में भेजते थे तो वहां जाकर एहतिकाफ करो, दुनिया के झमेलों से दूर, ताल्लुक मजबूत करो। एक मरतबा जब अल्लाह से ताल्लुक पैदा हो जाए फिर वो बंदा चाहे मस्जिद में हो चाहे बाजार में हो उसकी कैफियत बराबर हो। ताल्लुक पैदा हो जाना चाहिए। जैसा आप मस्जिद में अल्लाह से डरते हैं ऐसा ही अगर आप बाजार में डरते हैं तो समझो आपका ताल्लुक अल्लाह के साथ कायम हो चुका है। और अगर दोनों में फर्क है तो अभी ताल्लुक में कमी है, अभी मेहनत की जरूरत है। तो एहतिकाफ का मकसद है अल्लाह से ताल्लुक पैदा होता है। और आखिरी अशरे का जो एहतिकाफ करते हैं रमजान मुबारक का, इसका मजीद एक मकसद यह है कि शबे कद्र की इबादत नसीब हो। बंदा बाहर रहता है, कामकाज में रहता है, थकता है दिन में, रात में मौका नहीं मिलता, नींद का गलबा हो जाता है, लेकिन जो बंदा रमजान के आखिरी अशरे में आकर एहतिकाफ कर रहा है उसको तो कुछ काम नहीं। उसको चाहिए अगर आराम का तकाजा है दिन में उसको कवर कर ले और रात इबादतों में गुजारे। आखिरी अशरे की हर रात कीमती है, हर रात में शबे कदर का इम्कान है, और खास तौर पर 5 रातों में
21, 23, 25, 27 और 29 आमतौर पर इन पांच रातों में शब चंद्र होती। अगर इसका जरा सा एहतमाम कर लिया जाए तो कितनी बड़ी फजीलत हासिल हो सकती है। एक रात की इबादत, सिर्फ एक रात की इबादत कर लेना 1000 महीने यानी 83 साल और 6 महीने लगातार अल्लाह की इबादत करने और ऐसी इबादत करने के बराबर है जिसमें पलक झपकने के बराबर नाफरमानी ना। 83 साल 6 महीने बंदा ऐसी इबादत करे जो मुसलसल हो, बगैर नागे के हो, लगातार हो और उसमें फलक झपकने के बराबर नाफरमानी न हो, ऐसी इबादत हम कहां कर सकते हैं मेरे भाई? एक दिन भी गुजरना मुश्किल है। बस अगर एक छह सदर हमें मिल गई तो इतनी ढेर सारी नेकियां हमारे खाते में आ सकती है। इसलिए आखिरी अशरे में बतौर खास मौतकीफीन को और बतौर आम तमाम मुसलमानों को इसकी फिक्र करनी चाहिए कि हम रातों में कुछ न कुछ इबादत, कुछ न कुछ दुआ, कुछ न कुछ इस्तेफार ज्यादा कर ले आम दिनों के मुकाबले। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। दूसरा उन्वान पूरा हुआ, एहतिकाफ का मकसद। नंबर 3, एहतिकाफ किसको कहते हैं, एहतिकाफ की तारीफ क्या है। 3 काम करने और 5 कामों से बचने का नाम एहतिकाफ। 3 काम करने और 5 कामों से बचने का नाम एहतिकाफ। करने के 3 काम, नंबर 1 नियत करना, नंबर 2 मस्जिद जमात में ठहरना, नंबर 3 रोजा रखना। नंबर 1 नियत करना, बस बगैर नियत के अगर कोई मस्जिद में बैठा रहे तो उसका एहतिकाफ नहीं होगा। उसके लिए जरूरी है कि वो नियत है कि मैं 1 दिन के एहतिकाफ की नियत करता हूँ या 8 दिन के एहतिकाफ की नियत करता हूँ या 10 दिन के एहतिकाफ की नियत करता हूँ। नियत जरूर कर लेनी चाहिए। नंबर 2 मस्जिद जमात में ठहरना। मस्जिद जमात उस मस्जिद को कहते हैं जिसमें 5 वक्त जमात के साथ नमाज होती है। यह है मस्जिद जमात, चाहे उसमें जुमा की नमाज ना होती हो, जैसे गांव देहातों में होता है, महल्ले की हर मस्जिद में जुमा नहीं होती बल्कि एक बड़ी मस्जिद होती है उसमें जुमा अदा किया जाता है, चाहे जुमा ना हो लेकिन 5 वक्त की नमाज जमात के साथ होनी चाहिए। यह एहतिकाफ के लिए शर्त है। अगर इबादत खाने में एहतिकाफ करे या किसी मकान में एहतिकाफ करे तो फिर उस एहतिकाफ का कोई एतबार नहीं है। हाँ, इबादत खाना ऐसी जगह पर हो कि जहां दूर दूर तक मस्जिद नहीं, बैरून मुल्क में ऐसा होता है, इबादत खाना है और कई कई माइल तक किसी मस्जिद का पता ही नहीं, अब आदमी इतनी दूर कहां जाएगा एहतिकाफ, वो तो बस्ती ही बदल गई, उसका तो वहां हुक्म ही नहीं लगता, वहां जो रहते हैं उनके लिए हुक्म है, ये तो दूसरी बस्ती का रहने वाला है। तो फिर उलमा ने लिखा है कि अगर मस्जिद ना हो तो इबादत खाना ही सही, वहां एहतिकाफ कर लेना चाहिए, लेकिन मस्जिद हो तो फिर मस्जिद में एहतिकाफ करना क्या जरूरी, और मस्जिद ना हो तो एहतिकाफ न छोड़े, इबादत खाने ही में क्या करना एहतिकाफ करना। तो पहला काम है नियत करना, दूसरा काम है मस्जिद जमात में ठहरना और तीसरा काम है रोजा रखना। वाजिब और सुन्नत एहतिकाफ में रोजा रखना शर्त है, बगैर रोजे के ये एहतिकाफ एहतिकाफ नहीं। और नफली एहतिकाफ में भी असल यही है कि बंदा रोजा रखे, वही एहतिकाफ है। बगैर रोजे के अगर नफली एहतिकाफ करता है तो हकीकत में वो एहतिकाफ नहीं है, उसको एहतिकाफ की फजीलत में से कुछ हासिल हो जाता है। एहतिकाफ नहीं, बात समझ लें, तो समझ में आया। रोजा रखना 2 एहतिकाफों में तो जरूरी है और नफली एहतिकाफ में भी ये समझो कि जरूरी ही है, तभी असल एहतिकाफ अदा होगा। अगर रोजे के बगैर बंदे ने नफली एहतिकाफ किया तो एहतिकाफ की जो फजीलत होती है उसमें से एक हिस्सा इसको मिलेगा, पूरा पूरा नहीं मिलेगा। तीसरा उन्वान पूरा हुआ, एहतिकाफ किसको कहते हैं,
तीन काम करने और पांच कामों से बचने का नाम। पांच काम क्या है जिनसे बचना है? नंबर एक, बगैर जरूरत के मस्जिद से यानी जमात खाने से बाहर निकलने से बचें। सबसे अहम तरीन मसला यही है, बगैर जरूरत के जमात खाने से बाहर निकलने से बचना। नंबर दो, हम बिस्तरी से बचना। नंबर तीन, मनी निकालने से बचना। नंबर चार, हैज से बचना। नंबर पांच, निफास से बचना। पांच चीजों से बचना है, उनमें नंबर एक है बगैर जरूरत के जमात खाने से बाहर जाने से बचना। ये बहुत ही ज्यादा अहम और जरूरी है। अगर कोई बंदा बगैर किसी जरूरत के जमात खाने से बाहर निकला, चाहे एक सेकंड के लिए निकला, बगैर जरूरत के निकला, उसका एहतिकाफ फौरन टूट जाए। चाहे वो जानबूझ कर निकले, चाहे वो गलती से बाय मिस्टेक निकले, किसी ने धक्का दिया और वो बाहर निकल गया, चाहे भूल से निकले, इसको याद ही नहीं था कि मेरा एहतिकाफ है और इस हाल में बंदा जमात खाने से बाहर निकल गया, तीनों सूरतों में हुक्म एक है, एहतिकाफ टूट गया। और जब एहतिकाफ टूट गया तो रमजान के बाद एक दिन के एहतिकाफ की कजा करनी होगी रोजे के साथ। इसलिए बहुत अहम मसला है बाहर निकलने से बचना। कोई जरूरत है तो बंदा निकल सकता है। और जरूरत तीन तरह की, नंबर एक तबीयी जरूरत, फितरी जरूरत, जैसे पेशाब पखाने का तकाजा, इसमें बंदा निकल सकता है। नंबर दो, शरई जरूरत, जैसे वुजू टूट गया तो वुजू करने के लिए, गुस्ल टूट गया तो गुस्ल करने के लिए बंदा निकल सकता है। नंबर तीन, इमरजेंसी जरूरत, कोई हादसा हो जाए मस्जिद में, अल्लाह न करे आग लग जाए, तो बंदे को निकलना पड़े। अब इसके लिए हुक्म यह है कि इस मस्जिद से निकले और फौरन दूसरी मस्जिद में दाखिल हो जाए, जो भी करीब में। अगर दूसरी मस्जिद में दाखिल हो गए तो इसका एहतिकाफ कंटिन्यू चालू रहे, क्योंकि ये जरूरत में निकला, इमरजेंसी में निकला। और अगर ये बाहर खड़े रहकर देखने लगे भाई क्या होता है आग बुझाने के भीतर, तो फिर इसका एहतिकाफ क्या टूट जाए। जलजला आया और बंदे को खतरा है कि कहीं मस्जिद गिर न जाए, तो इसके लिए बाहर निकलने की क्या इजाजत है, यहां से निकले फिर दूसरी मस्जिद में दाखिल हो गया। कोई बंदा बंदूक लेकर मस्जिद में घुसा है कि बाहर निकलो वरना गोली से उड़ा दो, अब बंदा अपनी जान बचाएगा तो निकलेगा बाहर, ठीक है निकल जाए, एहतिकाफ नहीं टूटेगा, लेकिन फौरन दूसरी मस्जिद में क्या दाखिल हो जाए। तो जरूरत तीन तरह की, नंबर एक तबीयी जरूरत, नंबर दो शरई जरूरत, नंबर तीन इमरजेंसी। तबीयी जरूरत के लिए, पेशाब पखाने के लिए बंदा बाहर निकल सकता है। शरई जरूरत यानी वुजू टूट जाए तो वुजू करने के लिए बाहर निकल सकता है, लेकिन एक बंदे का वुजू है उसका, अब नई नमाज के लिए वो नया वुजू करना चाहता है। जैसे आम दिनों में ये मुस्तहब है कि अगर एक वुजू से आपने एक नमाज पढ़ ली है, असर की नमाज वुजू करके पढ़ी, और अभी आपका वुजू बाकी है और मगरिब की नमाज का वक्त हो गया, तो अफजल ये है, मुस्तहब यह है कि नया वुजू करके मगरिब की नमाज पढ़ो, सवाब ज्यादा मिलेगा। यह आम दिनों का मसला है, गैर मोतकिफ के लिए। जो बंदा एहतिकाफ में है उसके लिए वुजू पर वुजू करने के लिए निकलना जायज नहीं। हाँ, वुजू टूट जाए तो अब वो वुजू करने के लिए निकल सकता है, चाहे वुजू करके उसको नमाज पढ़नी हो, चाहे वुजू करके उसको तिलावत करनी हो, चाहे उसको सुन्नत नमाज पढ़नी हो, चाहे उसको नफल नमाज पढ़ो, ऐसी इबादत उसको करनी है जिसके लिए वुजू जरूरी। कुरान हाथ से पकड़ना है तो वुजू जरूरी है, क्योंकि वुजू कर सकते हैं। दो रकात नफल पढ़ने का इरादा है तो नफल के लिए वुजू करना जरूरी है, तो आप वुजू करने के लिए निकल सकते हैं। आपको सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ना है तो फिर बेहतर है कि आप वुजू करने के लिए ना निकले, और निकलना हो तो इरादा कर ले कि मुझे नफल पढ़ना है,
इरादा कर ले मुझे कुरान पढ़ना, तो फिर आपके निकलने में कोई हर्ज नहीं है। इसी तरह गुस्ल अगर टूट जाए, एहतलाम हो गया, नहाना फर्ज हो गया, तो इस बंदे के लिए इजाजत है कि वो गुस्ल करने के लिए बाहर निकले और नहाकर वापस मस्जिद में आ जाए। लेकिन गुस्ल टूटा नहीं, बंदे को खुजली हो रही है या जुमा का दिन है और वो गुस्ल जुमा के लिए जाना चाहता है, तो अब उसको इजाजत नहीं। ठंडक हासिल करने के लिए गुस्ल करना है, आदत है रोजाना नहाने की, इसलिए गुस्ल करना है, तो इन सब गुस्ल करने की इजाजत इन सब सूरतों में नहीं है। अगर गुस्ल टूट जाए यानी एहतलाम हो जाए, तभी इजाजत है बाहर जाकर क्या करने, नहाने। खुजली बहुत होती तो क्या करना भाई, आप जब एहतिकाफ में बैठे तो अच्छी तरह नहा कराना चाहिए था। अगर खूब अच्छी तरह नहा कराते, एयर कंडीशन वाला माहौल है, अब तो वो चीजें नहीं रही जो पहले थी। लेकिन मान लो परेशानी हो रही है, तो फुकाहा ने लिखा है कि तौलिया पानी में भिगोकर, चाहे ठंडा पानी हो, चाहे गर्म हो, चाहे खुशबू वाला हो, जैसा भी, तौलिया पानी में भिगोकर उससे बदन को पोछ लिया जाए मस्जिद के अंदर पर्दे का इस्तेमाल करके, तो इसमें कोई हर्ज नहीं, तसल्ली हो जाए। अब तो भिगोने की जरूरत नहीं, वेट टिश्यू आते हैं, भीगे हुए टिश्यू तैयार मिलते हैं, वो लेकर आप पोछ लो अच्छी तरह बदन, बिल्कुल तसल्ली हो सकती है, उससे तलाफी हो सकती है। बल्कि फुकाहा ने यहां तक लिखा है कि अगर परेशानी ज्यादा है और नहाने की जरूरत है, तो बाहर तो नहीं निकलना, मस्जिद के अंदर अंदर अगर ऐसा इंतजाम हो सकता है कि पर्दे के साथ सतर पोशी के साथ मस्जिद को गंदा किए बगैर आदमी नहा सके, तो मोतकिफ को यहां तक छूट दी, अंदर ही नहा लो, लेकिन बाहर मत निकलना। अंदर नहाने की इजाजत दी है लेकिन बाहर निकलने की इजाजत नहीं दी। इससे अहमियत का अंदाजा लगाइए कि मोतकिफ के लिए मस्जिद के अंदर रहना कितना ज्यादा जरूरी है। ये बात दो नंबर की है कि अंदर नहाना हमारे लिए मुमकिन नहीं रहा तो हम नहीं नहाएंगे, लेकिन मसला बाहर हाल लिखा हुआ है, अगर कोई अमल करे तो गुंजाइश है उसकी, अमल कर सकता है। जो बंदा जरूरत के लिए बाहर निकला, चाहे वुजू करने के लिए, चाहे पेशाब पखाने के लिए, जरूरत के लिए बाहर निकला, ठीक है बाहर निकलना जायज है, लेकिन जब आप जमात खाने से बाहर निकले तो दो बातों का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। नंबर एक, किसी के साथ बातचीत करना जायज नहीं, सलाम कलाम करने की भी इजाजत नहीं। आप जमात खाने के अंदर हैं तो आप बात कर सकते हैं, जरूरत की बातें आप कर सकते हैं, लेकिन जब आप जमात खाने से बाहर निकले हैं तो अब आपके ऊपर रोक है, आप बातचीत नहीं कर सकते, सलाम कलाम भी नहीं कर सकते। अगर किसी ने आपको सलाम किया जमात खाने में, आ जाओ फिर उसको जवाब। वुजू खाने की तरफ या बैतुल खला की तरफ जाते हुए चलते चलते बंदे ने किसी से बात कर ली, या चलते चलते बंदे ने सलाम कलाम खैर खबर पूछ ली, तो मकरूह है। एहतिकाफ क्या होगा? मकरूह होगा, नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर रुक कर ठहर कर सलाम कलाम कर लिया, खैर खबर पूछ ली, तो फिर उसका एहतिकाफ फौरन टूट जाएगा। रमजान के बाद एक दिन के एहतिकाफ की सजा उस पर क्या होगी? लाजिम होगी रोजे के साथ। तो पहली बात का यह ख्याल रखे कि जब बाहर निकले हैं तो किसी से बातचीत न करें। नंबर दो, जरूरत से ज्यादा बाहर न रुके, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। आप वुजू करने के लिए गए, ठीक है, वुजू करने में जितना वक्त लगता है इतना वक्त बाहर रहने की इजाजत है। फारिग होने के लिए गए, जितना वक्त फारिग होने में लगता है इतना वक्त बाहर रहने की आपको इजाजत है। जैसे ही आप फारिग हो जाए फिर आपको फौरन मस्जिद में आना है,
بندے نے وضو خانے میں وضو کیا اور وضو کر کے مسجد کی طرف آ رہا تھا کہ سامنے اس نے بورڈ دیکھا, مسجد میں بورڈ ہوتے ہیں اس پر حدیثیں لکھی ہوئی ہیں, بندہ رک گیا اور وہ حدیثیں پڑھنے لگا, اس کا ایسے کا پھوٹ جائے. یہ بات سمجھ میں آئی؟ تو جب باہر نکلے تو دو باتوں کا دھیان رکھیں, نمبر ایک کسی سے بات چیت نہ کریں, نمبر دو ضرورت سے زیادہ باہر نہ ٹھہرے, اگر باہر ٹھہر گئے کیسے کیا ہو جائے احتکاف. تو احتکاف نام ہے تین کام کرنے, نمبر ایک نیت کرنا, نمبر دو مسجد جماعت میں ٹھہرنا, اور نمبر تین بغیر ضرورت کے روزانہ. اور پانچ چیزوں سے بچنا ہے, نمبر ایک بغیر ضرورت کے باہر نکلنے سے بچنا, نمبر دو منی نکالنے سے بچنا. اگر روزے کی حالت میں معتکف میں دن کے وقت میں منی نکالی اپنے ہاتھ سے اپنی حرکت سے تو روزہ اور احتکاب دونوں ٹوٹ جائیں گے, روزہ بھی ٹوٹے گا اور احتکاب بھی ٹوٹے گا اور دونوں کی قضا کرے گا. اور اگر معتکف نے یہ عمل رات کے وقت میں کیا تو رات میں روزہ نہیں ہوتا, اس لیے روزہ تو نہیں ٹوٹے گا لیکن اس طرح کرنے سے اس کا احتکاب ٹوٹ جائے گا. بہت بڑا گناہ ہے احتکاب کی حالت میں وہی حرام کام کر رہا ہے, احتکاب فوراً ٹوٹے گا اور رمضان کے بعد اس کو ایک دن کے احتکاب کی روزے کے ساتھ کیا کرنی, قضا بھی کرنی. خود بخود اہتمام ہو جائے تو اس سے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن ایک مسئلہ بہت نازک ہے سمجھ لو, اس میں غلطی نہیں ہونی چاہیے. بندہ سویا ہوا ہے, احتلام ہو گیا, آنکھ کھلنے کے بعد جیسے ہی پتا چلے کہ مجھے احتلام ہوا ہے, نہانے کی ضرورت پیش آ گئی ہے, تو اس کو چاہیے کہ پہلی فرصت میں بغیر تاخیر کے بغیر دیر کیے ہوئے تولیہ وغیرہ لے کر غسل خانے کی طرف چل پڑے فوراً, اس میں دیر نہیں لگا. اگر معلوم ہونے کے بعد کہ مجھے احتلام ہو گیا ہے, نہانا فرض ہو چکا ہے, یہ معلوم ہونے کے بعد بندہ مسجد میں بیٹھا رہے تو چاہے آدھی منٹ کی بھی تاخیر کرے اس کا احتکاب ٹوٹ جائے گا, بعد میں قضا لازم ہو. رات میں کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ دو ڈھائی بجے آنکھ کھلی دیکھا کہ احتلام ہو گیا, ابھی تو ڈھائی بجے تین بجے اٹھ کے نہ آؤں گا, پھر سو گئے اگر تو سوتے ہی رہ جائے گے, ان کا احتکاب کیا ٹوٹ جائے گا. اس لیے اگر نہانے کی ضرورت پیش آ جائے تو پھر فوراً نہانے کے لیے چلے جانا چاہیے, اس میں دیر نہیں کرنی چاہیے. اتفاق سے ایک ہی غسل خانہ مسجد میں, ایک ہی غسل خانہ ہے اور ایک صاحب نہانے کے لیے گئے ہوئے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ یہ میرے سامنے گیا نہانے کے لیے, آپ کو بھی ضرورت ہے لیکن وہ پہلے چلا گیا, تو اب آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ مسجد میں تو بیٹھیں گے لیکن فوراً تیمم کریں. تیمم کرنا ضروری, تیمم یعنی مٹی پر دیوار پر یا پتھر پر آپ دونوں ہاتھوں کو ماریں کہ میں تیمم کرتا ہوں پاک ہونے کے لیے, اس نیت سے دونوں ہاتھ ماریں اور پھر پورے چہرے پر اچھی طرح پھیر لیں, ایک بال کے برابر جگہ بھی نہ چھوٹے, پھر دوبارہ نیت کریں کہ میں تیمم کرتا ہوں پاک ہونے کے لیے, پھر ہاتھ ماریں اور دونوں ہاتھوں کو جو وضو میں دھوتے ہیں اس طرح سے اچھی طرح مل لیں کہ ایک بال کے برابر بھی جگہ چھوٹ نہ جائے, اس طرح سے اچھی طرح مل لیں تو یہ آپ کا تیمم ہو گیا. اب ویٹنگ کرنا چاہیے, اب ویٹ کرو جب تک بندہ نکلتا نہیں آپ ویٹ کرو, لیکن اگر تیمم نہیں کر نہیں کیا اور ناپاک ناپاک بندہ بیٹھا رہا پھر احتکاب ٹوٹ جائے. اتفاق سے بندہ رات میں اٹھا غسل کرنے کے لیے اور جا کے دیکھا تو تالا پڑا ہوا ہے, ایسا ہوتا نہیں لیکن کبھی ہو گیا کہ باتھ روم میں تالا ہے, اب بندہ کیا کرے, تو واپس مسجد میں تو آ جائے گا لیکن تیمم کر کے انتظار کرے گا تالا کھل جائے گا. بات سمجھ میں آئی؟ تو پانچ چیزوں سے بچنا ہے, نمبر ایک بغیر ضرورت کے باہر نکلنے سے بچنا, نمبر دو منی نکالنے سے بچنا, نمبر تین ہم بستری سے بچنا. یہ عورتوں کے مسائل ہیں, جب وہ گھر میں احتکاف کرتی ہیں تو جب ابھی آگے مسئلہ آئے گا وہیں بتائیں. نمبر چار حیض سے بچنا, نمبر پانچ نفاس سے بچنا. اگر
एहतिकाफ करते हुए औरत को हैज निकाह शुरू हो जाए तो उसका एहतिकाफ टूट जाएगा और बाद में एक दिन की क्या सजा करनी पड़ेगी। तीन उनवान पूरे हुए, चौथा उनका एहतिकाफ की कितनी किस्में हैं? एहतिकाफ की तीन किस्में हैं। नंबर एक वाजिब एहतिकाफ, नंबर दो सुन्नत मुअक्कदा अलल किफाया वाला एहतिकाफ, नंबर तीन नकली एहतिकाफ। कितने किस्में हैं भाई? तीन। वाजिब एहतिकाफ ये मन्नत का एहतिकाफ, अगर किसी बंदे ने मन्नत मानी कि या अल्लाह अगर मेरा फला काम हो जाए तो मैं एक दिन का एहतिकाफ करूंगा या पांच दिन का एहतिकाफ करूंगा और उसका वो काम हो गया तो अब उसके लिए जरूरी है कि वो क्या करे, पांच दिन का या एक दिन का एहतिकाफ करे रोजे के साथ। मन्नत वाला यानी वाजिब एहतिकाफ बगैर रोजे के सही नहीं होता। मर्द ने मन्नत मानी है तो उसको मस्जिद में आकर करना है, औरत ने मन्नत मानी है तो उसको घर में करना है। नंबर दो सुन्नत एहतिकाफ, रमजान अल मुबारक के आखिरी अशरे का एहतिकाफ, ये सुन्नत मुअक्कदा अलल किफाया है। अलल किफाया यानी पूरी बस्ती वालों के लिए, पूरे महल्ले वालों के लिए आखिरी अशरे में एहतिकाफ करना ये सुन्नत मुअक्कदा है सबके लिए। लेकिन पूरे महल्ले में से अगर एक बंदा भी एहतिकाफ में बैठ जाए तो पूरे महल्ले की तरफ से काफी हो जाएगा, पूरे महल्ले की तरफ से क्या काफी हो जाएगा। यानी एक आदमी एहतिकाफ में बैठ गया तो सुन्नत तो सब पर था लेकिन उन सब में से एक बंदे ने अमल कर लिया तो दूसरे हजरात गुनाह से बच जाए। जैसे नमाज, पांच वक्त की नमाज ये फर्ज ऐन है, हर बंदे पर फर्ज है और हर बंदे के लिए अदा करना भी जरूरी है, ये फर्ज ऐन होता है। और एक फर्ज किफाया होता है कि फर्ज तो सब पर है लेकिन चंद लोगों ने अगर उसको अदा कर दिया तो वो फरीजा सिमट कर उन चंद में महदूद हो जाएगा और अदा हो जाएगा। जैसे जनाजे की नमाज पूरे महल्ले वालों पर फर्ज है कि अपने भाई के कफन दफन गुसल वगैरह सबका इंतजाम करें, सबके लिए फर्ज है। अगर पूरे महल्ले में से किसी ने ये फरीजा अदा नहीं किया सब गुनहगार होंगे, लेकिन पूरे महल्ले में से दो चार आदमियों ने इस फरीजे को अंजाम दे दिया तो दूसरे हजरात गुनाह से बच जाएंगे। इसको कहते फर्ज किफायत, फर्ज सब पर हो लेकिन एक दो का अदा कर लेना काफी है। इसी तरह ये सुन्नत मौकदा अलल किफाया वाला एहतिकाफ है, सुन्नत मौकदा है पूरे महल्ले के लिए लेकिन एक दो आदमियों ने कर लिया तो दूसरे हजरात गुनाह से क्या है बच जाएंगे। और अगर किसी ने भी एहतिकाफ नहीं किया तो फिर पूरे महल्ले वाले को निजात कोशिश करनी चाहिए कि हर मस्जिद में और हर महल्ले में एक न एक आदमी एहतिकाफ में क्या जरूर बैठे। ये सुन्नत मुअक्कदा वाला एहतिकाफ रमजान के आखिरी अशरे का एहतिकाफ है। जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म मिलने के बाद से आखिरी उम्र तक कभी भी नागा नहीं फरमाया, पूरी जिंदगी आपने आखिरी अशरे का एहतिकाफ किया। और एक हदीस में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले 10 दिनों का एहतिकाफ किया, फिर दूसरे 10 दिनों का एहतिकाफ शुरू किया। जब वो एहतिकाफ खत्म होने आया तो हजरत जिब्राइल तशरीफ लाए कि अल्लाह के नबी क्या बात है, हुजूर ने फरमा भाई शबे कद्र की तलाश में मैंने पहले अशरे का एहतिकाफ किया लेकिन मिली नहीं, दूसरे का भी किया लेकिन मिली नहीं। हजरत जिब्राइल ने फरमाया कि वो तीसरे अशरे में आ रही है, आप तीसरे अशरे का भी एहतिकाफ कर लो। फिर आपने ऐलान फरमाया कि जो सहाबा किराम मेरे साथ एहतिकाफ करना चाहते हैं वो नियत कर ले, हम आखिरी अशरे का एहतिकाफ करेंगे। तो तीसरे अशरे का एहतिकाफ हुजूर हमेशा करते थे जिंदगी में, इसकी बड़ी अहमियत। नंबर तीन नफली एहतिकाफ, बंदा अपनी खुशी से एहतिकाफ में बैठना चाहे तो जरूर बैठना चाहिए, ये अच्छी बात है। जैसे हम नफली नमाजें पढ़ते हैं, नफली रोजे रखते हैं, इसी तरह नफली एहतिकाफ भी हमें करना चाहिए। और मेरे भाई एहतिकाफ जो है वो 24 घंटे से कम का नहीं होता, एहतिकाफ वो 24 घंटे से कम का नहीं होता और बगैर रोजे के
नहीं होता। असल एहतिकाफ यही है कि रोजे के साथ आप रखें, एहतिकाफ करें रोजे के साथ। असर की नमाज के बाद यानी गुरूब आफ्ताब से पहले पहले मस्जिद में आना जरूरी है। अगर गुरूब के बाद आप आए तो इस दिन का एहतिकाफ नहीं होगा, गुरूब से पहले आना है। रात शुरू हो यानी जब गुरूब हो तो आप मस्जिद के अंदर होने चाहिए। अगले दिन गुरूब के बाद आप बाहर निकल सकते हैं, पूरे 24 घंटे ही का एहतिकाफ होता है। लेकिन हमारे उलमा ने नफली एहतिकाफ में जो ढील रखी है वो उसकी फजीलत हासिल करने के लिए, एहतिकाफ तो 24 घंटे का होगा और रोजे के साथ ही होगा, लेकिन बंदा जब मस्जिद में आ रहा है और नियत कर ले एहतिकाफ की तो एहतिकाफ के जो फजाइल है उसमें से कुछ ना कुछ इसको भी हाथ लग जाएगा। इसलिए हम मस्जिद में जब भी दाखिल हों तो हमें नफली एहतिकाफ की क्या करनी चाहिए, नियत कर लेनी चाहिए। तो एहतिकाफ की तीन किस्में हैं, वाजिब एहतिकाफ ये मन्नत का एहतिकाफ, सुन्नत एहतिकाफ रमजान के आखिरी अशरे का है, नंबर तीन नफली एहतिकाफ। पांचवा हुआ औरत के एहतिकाफ करने का तरीका। औरत को अगर एहतिकाफ करना हो चाहे रमजान में करना हो चाहे गैर रमजान में करना हो तो वो घर की मस्जिद में एहतिकाफ करेगी, महल्ले की मस्जिद में नहीं, कहाँ घर की मस्जिद में। घर की मस्जिद घर का वो हिस्सा कहलाता है जहां हम नमाज पढ़ते हैं इबादत करते हैं। बड़े मकानों में एक हिस्सा मुतय्यन होता है इसको घर की मस्जिद कहते हैं। तो अगर आपके घर में घर की मस्जिद है तो फिर आपकी मस्तूरात के लिए बेहतर है कि वो घर की मस्जिद में क्या करें, एहतिकाफ करें। और अगर घर छोटा है या घर में घर की मस्जिद नहीं है, होनी चाहिए लेकिन नहीं है, तो कोई हर्ज नहीं, किसी छोटे कमरे को अपने एहतिकाफ करने की जगह के तौर पर तय कर ले कि इतनी जगह में मेरा एहतिकाफ, ये मेरा मौतकफ छोटे कमरे को। या अगर कमरा बड़ा है तो बड़े कमरे के कुछ हिस्से को अपने एहतिकाफ करने की जगह के तौर पर तय कर ले कि ये मेरे एहतिकाफ करने की जगह, और नियत करके उसमें दाखिल हो जाए, ये उसका मौतकफ है। अब बगैर जरूरत के वो बाहर नहीं निकलेगी। जो मसाइल मर्दों के हैं वही मसाइल क्या है औरतों के लिए। मजीद औरतों के सिलसिले में ये मसाइल है कि शोहर अगर घर में है तो छेड़छाड़ जायज नहीं। छेड़छाड़ तो दूर की बात है, उस तरह की बात करना भी हराम है। अगर औरत और बीवी एहतिकाफ में है तो उस तरह की बात करना भी क्या है, हराम और नाजायज है। इससे पूरा एहतियात करना चाहिए। वो खास हालत में है, उसने अल्लाह से मुआहदा कर लिया है, अब हमें भी थोड़ी परहेजदारी दिखानी चाहिए। हाँ, औरत अपने मौतकफ के अंदर बैठकर घर के सारे काम करना चाहे तो कर सकती। मान लो दो ही आदमी है, शोहर और बीवी, दूसरा कोई है ही नहीं तो पकाएगा कौन, इसी को पकाना है तो एक छोटा सा चूल्हा अंदर ले ले अपने मौतकफ में और पका भी ले खाना, कोई हरज नहीं। और अगर दूसरी मस्तूरात घर में है तो उनकी हेल्प करने में तो कोई हरज है ही नहीं। अपने मौतकफ में बैठकर प्याज वगैरह काट के देना, मसाला तैयार करके देना, या इस तरह की जो भी चीजें वो कर सकती हो, हाथ बटा सकती हो तो उसको बटाना चाहिए, इसमें कोई गुनाह नहीं। लेकिन ख्याल यह है कि वो एहतिकाफ में है, उसका मकसद अल्लाह से ताल्लुक कायम करना है, उसमें कमी ना हो। ऐसा ना हो कि बैठ गई एहतिकाफ में और इबादत नाम की नहीं, भजिए समोसे में पूरा दिन निकल रहा है, तो फिर क्या मकसद हुआ भाई एहतिकाफ में बैठने का, सवाब से खाली नहीं लेकिन मकसद फौत हो गया। इसलिए इसका एहतमाम करना चाहिए। घर का एहतिकाफ सिर्फ औरतों के लिए, मर्द के लिए नहीं। मर्द के लिए तो पांच वक्त मस्जिद में आना जरूरी। अगर हजरत वाला घर में एहतिकाफ की नियत करके बैठेंगे तो मस्जिद में कौन आएगा नमाज पढ़ने के लिए। इसलिए मर्द के लिए घर में एहतिकाफ करना जो है बावलेपन के अलावा कुछ नहीं है, बिल्कुल इसकी इजाजत नहीं। ये बात पूरी हुई। दो तीन बातें, एक आदमी को बीड़ी पीने की आदत है तो क्या वो बीड़ी पीने के लिए मस्जिद से निकल सकता है? नहीं, उसको चाहिए कि जब वो फारिग होने के लिए जाए तो साथ साथ बीड़ी भी पी। तंबाकू खाने की आदत है, उसके बगैर दिमाग चढ़ रहा है, तो जब बाहर निकले उस वक्त ये काम भी साथ साथ टू इन वन दोनों करके आ जाए, खास इसके लिए बाहर न निकले।
इसी तरह मेरे भाई ये जो मोतकिफीन हजरात हैं ये अल्लाह के मेहमान हैं। किसके मेहमान? हमें भी उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए और उनको खुद अपनी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ये बैठे नहीं है, अल्लाह ने इनको बिठाया है। बहुत बंदे थे पहले लेकिन यही बैठे क्यों बैठे नहीं? अल्लाह ने बिठाया, अल्लाह की तौफीक से बैठे हैं। इसलिए हमें भी चाहिए कि हम इनका रिस्पेक्ट करें, इनकी खिदमत जो कुछ हमसे हो सकती हो करने की कोशिश करें। और इन्हें भी चाहिए कि इस बात का ध्यान रखें कि मैं अल्लाह का मेहमान हूं, अगर मैंने कोई गड़बड़ की, कुछ बेअदबी की मस्जिद में, तो लोग कहेंगे अल्लाह के मेहमान ऐसे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम भी आएगा। इसलिए उन्हें भी मस्जिद के आदाब का बहुत ज्यादा एहतमाम करना चाहिए। बाहर की जिंदगी में और अंदर की जिंदगी में फर्क होना चाहिए। वही सारे काम जो बाहर किया करते थे यहाँ आकर भी हो रहे हैं, वही गप्पेबाजी, वही खाना पीना, वही पार्टी, तो मेरे भाई अंदर आने का क्या फायदा हुआ? इससे अच्छा था कि आप बाहर रहते, मस्जिद में जो अच्छा एहतिकाफ करना चाहते हैं, इबादत करना चाहते हैं, कहीं आपकी वजह से उन्हें तकलीफ न हो, वरना आपकी आप बनेगी, इतना याद रखिए। अगर किसी मौतकिब को तकलीफ हो रही है और आपका अमल वाकई गलत है तो फिर आपकी खैर नहीं। इससे अच्छा है एहतिकाफ तोड़ करके चले जाए, बाद में एक दिन की सजा करना है। मस्जिद में रहना है तो मस्जिद के आदाब का ख्याल रखते हुए रहना है, ऑफिस की तरह, घर की तरह, प्ले ग्राउंड की तरह मस्जिद में नहीं रहना। अगर कोई इस तरह करता है तो जो मोहल्ले के जिम्मेदार हैं, ट्रस्टी हैं, उन्हें चाहिए कि प्यार मोहब्बत से उनको समझाए। और बहुत खुशी की बात है, पहले जमाने में बूढ़े लोग एहतिकाफ किया करते थे। अब जाहिर सी बात है कि बूढ़े का मिजाज और बूढ़े का एहतिकाफ और जवान का मिजाज और जवान का एहतिकाफ, दोनों में फर्क तो होगा ना? फर्क तो होगा। आप ये सोचें कि 20 साल का बच्चा 70 साल के बूढ़े की तरह एहतिकाफ करे तो ये तो मुमकिन नहीं, ये तो नहीं हो सकता। हाँ, हद से तजावुज न हो, थोड़ी बहुत चश्मपोशी और दरगुजर हमें करनी चाहिए। बहुत ही खुशी की बात है कि ऐसे जमाने में नौजवानों का रुझान एहतिकाफ की तरफ हो रहा है, बहुत बड़ी बात है। बाहर का माहौल निकलकर देखें कैसा माहौल, ऐसे माहौल में वो अंदर आ रहा है, ये भी उसकी बहुत बड़ी बात है। अब वो जब अंदर आ गया है तो उसकी तरबियत की जिम्मेदारी हम जिम्मेदार मिल करके तकसीम कर लेके हम इनको कुछ सिखाकर बाहर भेज दें। इन बच्चों को हमें अपनी औलाद समझना चाहिए कि मेरा बेटा अगर एहतिकाफ में होता और वो इस तरह की हरकत करता तो मैं क्या करता। अपनी औलाद समझिए, मोहब्बत की निगाह से इनको देखिए और प्यार मोहब्बत से समझाइए अगर कोई गलती हो। और मेरे भाई कभी कभी क्या होता है कि जो आदमी देखता है आके कुछ पिन मारता, दूसरा आता है वो पिन मारता, तीसरा आता है वो, ये बात ठीक है। एक जिम्मेदार है हमारी मस्जिद में, सलीम भाई बैठे हुए, बहुत पुराने साथी हैं। अगर कोई ऐसी बात आप देख रहे हैं, आप इनको कह सकते हैं सलीम भाई ये चीज है, ट्रस्टी है, वो एक आदमी को आप कहें, वो एक ही आदमी इनसे बात करें कि बेटा इस तरह ठीक नहीं है, तो वो भी सुनेंगे। अब 10 आदमी आकर 10 लहजों में 10 बातें करेंगे तो ये भी कंटाल जाएंगे, और कभी ये जिद पे आ गए तो फिर डबल बदमाशी करेंगे और फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो मौतकी के बाहर तो निकाल नहीं सकते और आपको रोज देख देख कर अंदर अंदर से खिसियाना पड़ेगा, तो जिद्दा जिद्दी में जो है मामला बिगड़ जाएगा और मस्जिद की बेअदबी होगी, उसके हम क्या है जरिया बन जाएंगे। इसलिए इसका ख्याल रखें। और इन बच्चों से भी मैं कहता हूं जो एहतिकाफ में बैठे हुए हैं कि बेटा अगर कोई मोहल्ले का बड़ा आपको कुछ कह देता है तो आप ये समझो मेरे अब्बा है, अब्बा की उम्र का है, चाचा की उम्र का है, तो ये समझो मेरे अब्बा है, मेरे चाचा है। दरगुजर कर हर हर बात में जवाब देना बड़ों को, ये अदब के खिलाफ है। और ऐसे बच्चे फिर आगे नहीं बढ़ते जो बड़ों के सामने जबान चलाते हैं, बड़ों का अदब नहीं करते। बड़ा बड़ा है चाहे वो जाहिली क्यों न हो, उसका अदब और एहतराम करना छोटे पर जरूरी है। छोटा आलिम है तो इल्म की वजह से बड़ों के लिए जरूरी है कि उसका अदब करे, और छोटा उम्र में छोटा है तो उसके लिए जरूरी है कि जो उम्र में बड़ा है, उम्र के बड़े होने की वजह से वो उसका भी एहतराम, दोनों के एक दूसरे का एहतराम और इज्जत करनी है, रिस्पेक्ट करना है। अगर एक दूसरे को समझते हुए हम चलेंगे इंशाल्लाह तो यह 8-10 दिन का मामला है कि बहुत आफियत के साथ गुजर जाएगा। अल्लाह ताला
ہر قسم کی خیر عطا فرمائے، معتکفین کا اعتکاف اللہ بے حد قبول فرمائے، ان کے لیے، ان کے گھر والوں کے لیے اور پورے محلے کے لیے خیر و برکت کے نازل ہونے کا ذریعہ بنائے۔ ان معتکفین سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے لیے بھی دعا کریں، ہمارے لیے بھی کریں، مسجد کے لیے، ذمہ داروں کے لیے، مدرسے کے لیے، محلے والوں کے لیے اور پوری امت کے لیے دعا کریں۔ اس وقت امت کو دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور آپ معتکف ہیں، اللہ کے مہمان ہیں، آپ نام لے کر دعا کریں۔ کم سے کم 15-20 منٹ آپ طے کر لیں دعا کرنے کے لیے اور اہتمام کے ساتھ امت کے لیے دعا کریں۔ اللہ رب العزت حالات کو درست فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جی دیکھو، سنت احتکاف جو ہے وہ آخری اشرے کا ہے، پورا 10 دن کا، اس میں 1 منٹ بھی کم ہو گئے تو پھر وہ سنت احتکاف نہیں رہے گا، وہ نفل احتکاف رہے گا۔ لیکن ایک بندے کے پاس 10 دن کا وقت ہو، وہ چاہتا ہے کہ آخری اشرے میں 3 دن کا احتکاف کر لو یا 2 دن کا کر لو، تو اچھی بات ہے، وہ کر سکتا ہے، اس کو کر لینا چاہیے۔ کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ 5 جو راتیں ہیں ان 5 راتوں میں میں احتکاف کر لوں، 20 کی شام سے 21 کی شام تک، پھر 22 کی شام سے 23 کی شام تک، 5 راتوں والے جو دن ہیں اس میں احتکاف کر لوں، تو بہت اچھی بات ہے، یہ بھی جائز ہے، آدمی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے۔ سبحان اللہ۔